नमस्कार, मैं प्रोफेसर डॉक्टर श्याम सुंदर पलोड़ एमपी न्यूज़ के दर्शकों को नमस्कार अभिवादन करता हूँ। होली का पर्व है और होली बहुत ही उमंग के साथ पूरे भारतवर्ष में ही नहीं अपितु दुनिया भर में मनाई जाती है। भारत के प्रमुख त्योहारों में से एक है होली। इस वक्त जब हम रंगों के साथ खेलते हैं, जब हम होली की गैर में शामिल होते हैं, जब हम होली के उल्लास में होते हैं, तब एक नई उमंग भी होती है। जब हमें मनोविनोद के विभिन्न आयाम हमारे मन की अंतरंगता को बेहद प्रभावित करते हैं। बस होली की यही मस्ती, होली की यही उमंग, यही उल्लास बना रहे, क्योंकि कोई कवि कहता है कि जिसकी मस्ती जिंदा है उसकी हस्ती जिंदा है, वरना कुछ लोगों को देखकर लगता है कि जबरदस्ती जिंदा है। इसलिए जिंदा है तो जिंदगी की जीत पर यकीन कर, हो कहीं भी स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। स्वर्ग को जमीन पर उतारने का सर्वश्रेष्ठ तरीका आपकी हमारी मुस्कुराहट होती है। लाल, हरे, पीले, नीले सतरंगी वेश धरते हैं, गुदगुदाहट भरी कविताएं अब हम पेश करते हैं। पिचकारी रंगों की और भावों के रंगीन मिजाज से श्रोताओं दो अनुमति तो काव्य यात्रा का श्री गणेश करते हैं। आप लोग दीजिए अनुमति तो काव्य यात्रा का श्री गणेश करते हैं। होली के इस पर्व पर मैं आपको मालवा की होली से रूबरू करवाना चाहता हूं। मित्रों, मालवा बहुत विचित्र है और फिर मालवा में इंदौर उससे भी ज्यादा विचित्र है। हम इंदौरी जग में निराले, रात की 2 बजे भी पोहे खा लें। हमारा अपना अंदाज है, हमारा अपना तरीका है। और वैसे मैं आपके चेहरों की मुस्कुराहट को बरकरार रखने के उद्देश्य से यहाँ आया हूँ, क्योंकि आंखों में आंसू देने के लिए तो आपके सगे रिश्तेदार ही काफी हैं। भाई भाई का नहीं होता इस दौर में। चेहरे पर मुस्कान दिलों में खाई नहीं देते हैं, करने को हिसाब पाई पाई नहीं देते हैं। आज करेंगे पिताजी वसीयत दौलत की, इसलिए इकट्ठे हम चारों भाई नहीं रहते हैं। इस परिस्थिति और दौर में कहीं न कहीं हम हंसने का मादा आपके बीच लेकर आते हैं, क्योंकि हंसते हुए कटे ये जिंदगी तो अच्छा है। आंसुओं में गम नहीं बहा करते, गम के बादल छटेंगे तो खुशी आएगी, क्योंकि सुख दुख संग नहीं रहा करते। तो लीजिए, होली पर मालवा में एक बड़ी प्रसिद्ध होली है, किंवदंती है। एक तो सीन आपको बता रहा हूं, दृश्य बता रहा हूं। इंदौर का निवासी हूं। इंदौर में गोराकुंड, मल्हारगंज, ये मालवा और इंदौर का मध्य स्थल, जहां पर प्राचीन काल से जो होली की परंपराएं चली आ रही है। पूरे मालवांचल में होली की जो विशेष परंपरा है, वैसे होली अलग अलग स्थानों की अलग अलग तरीके से मनाई जाती है, मगर मालवा की होली की अपनी एक पद्धति है। उस नई पद्धति, उस पुरानी पद्धति के समावेश को एक कविता के माध्यम से आपके बीच लेकर उपस्थित हो रहा हूं। मालवा की होली देखिएगा। एक बात बता दूं, हमारे यहाँ होली की जैसे ही बात आती है तो जीजा और साली के बीच के संवाद और उनके बीच खेली जाने वाली होली हम भूल नहीं पाते हैं। एक साली बोली जीजा जी को कि जीजा जी मैं पास हो गई, मिठाई खिलाइए। जीजा जी ने कहा और पास हो जाइए। वो जीजा और साली के बीच यदि होली हो और होली का संवाद हो तो कैसे होगा मालवा की होली, जीजा और साली की होली। तो लीजिए, होली पर हास्य व्यंग की एक रचना। होली के 4 दिन पहले होला सराय की साली बोली। होली के 4 दिन पहले होला सराय की साली बोली, जीजा जी अब की बार तो नहीं आएगी आपकी वो रंगीन टोली। पिछली बार तो मैं बहुत डर गई थी, हाय रब्बा ऐसा पकड़ा आपने मारे खुशी के मर गई थी। वो गुदगुदाती ठंडे पानी की पिचकारी मेरे अंग अंग पर रंग भर कर ऐसी मारी, उफ मेरी जोर से निकली थी किलकारी। भिगा दी थी आपने मुझको सारी की सारी, वो चिटुर चिटुर फुग्गे मत मारना।
रंग लगाने आओ तो इधर उधर नहीं ताड़ना। सच कहूं जीजू तो होली में कुछ कुछ होता है, पराया तो दूर अपना ही अपने को भिगोता है। होली की मस्ती में मैं जब भी आती हूँ, आपके साथ भांग की गोली खाती हूँ, चक्कर बिन्नाटी आते ही आपको करीब पाती हूँ। मैं तो होली के ख्वाब से ही तरबतर हो जाती हूँ। मैं तो होली के ख्वाब से ही तरबतर हो जाती हूँ। आपका वो मिचमिचाता दोस्त जब भी आता है, उसकी बाईं आंख को शैल चतुर्वेदी जी का भूत चढ़ जाता है। आपका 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 वो मिचमिचाता दोस्त जब भी आता है, उसकी बाईं आंख को शैल चतुर्वेदी जी का भूत चढ़ जाता है। शर्माता बहुत है बेचारा, अभी तो है ना वो कुंवारा का कुंवारा। होली पर याद आ रहा है मुझको वो किस्सा, मैं भी बनी थी जिसका अजीब हिस्सा। आपको खींच कर ले जाते थे चौपाटी पर, कपड़े फाड़ कर लिटा देते थे गीली माटी पर, फिर वहां होता था बड़ा भारी कड़ाव, घसीटते थे आपको तो खूब आता था ताव। दो पकड़ते पांव, दो पकड़ते हाथ, बाकी सारे के सारे हो जाते थे साथ। टांगा टोली करके आपको उसमें डुबाते थे। रंग बरसे भीगे चुनर वाली, रंग बरसे गाते थे, टांगा टोली करके आपको उसमें डुबाते थे। रंग बरसे भीगे चुनर वाली गाते थे, कभी यूं ऊट पटांग फिसलाते थे, और न जाने कहाँ कहाँ आपको रंग लगाते थे, और न जाने कहाँ कहाँ आपको रंग लगाते थे। फिर बाहर निकाल कर आपका मेकअप होता, कोई मूंछ बनाता तो कोई काले रंग से गाल धोता, धोती कुर्ता पगड़ी और नींबू मिर्ची की माला पहनाकर आपको उठाकर दन से गधे पर बिठाकर निकालते थे आपका जोरदार बाना। राह चलती लड़कियों पे कसते थे ताना। होली ऐसी भी होती है, ये मैंने पहली बार जाना। गैर निकालते बजाते बाजा और गाते थे गाना। फिर वो अलकू राम के कुएं पर नहाने जाते, हल्दी के उपटन से रंग छुड़ाते, रगड़ते रगड़ते बुरबट्टे गाल बहुत चिरमिराते थे। मस्त नहाने के बाद फिर मूंग के भजिए खाते थे। सच कहूं जीजू तो मुझे वो होली के रंगीन दिन साल साल भर याद आते थे। तूने मारी पिचकारी मोरी भीगी अंगिया को हम कई कई दिन तक गुनगुनाते थे। फिर शाम को होली की सेल होती, रंग के खेल के बाद रंगीनों की मेल होती। हंसाने वाले व्यंग्यपूर्ण टाइटल पर बार बार मुख से बाण निकलकर तन मन बदन में करते थे हंगामा। यहाँ भी चढ़ती होली ने गीला हो जाता पजामा, यहाँ भी चढ़ती होली ने गीला हो जाता पजामा। अरे होली पर अब तो वो मजा ही नहीं आता है, होली पर अब तो वो मजा ही नहीं आता है। दोस्त दोस्त को क्या, भाई भाई को खा जाता है। तब और अब में बहुत बड़ा फर्क हो गया। कल का स्वर्ग आज नर्क हो गया। थाम कर खंजर हाथ में निकलती है बस दहशत गर्दों की टोली। न जाने क्यों बदलते परिवेश में होने लगी सिर्फ खून की होली, सिर्फ खून की होली, सिर्फ खून की होली। जय हिंद।